हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। एक्चुअली ये जो मैं एक मेडिसिन के बारे में आपको बताना चाहती हूँ जिसका नाम है ये रहा टी मैनिक कप सिर आई थिंक टी मैनिक सिरप है ये। एंड ये इस मेडिसिन से रिलेटेड मैं आपको कुछ बताऊंगी कि अगर आपका बेबी न्यू बॉर्न है या फिर टॉडलर है। मतलब न्यू बॉर्न टू टॉडलर के बारे में ही बताऊंगी। इट मीन्स 0 to 1 ईयर की एज में, अगर आप अभी ऑब्वियसली कोल्ड का सीज़न चल रहा है जिसमें बेबी को रनिंग नोज़ भी हो सकता है, स्टफ़ी नोज़ भी हो सकता है, फिर स्नीजिंग हो सकती है। अगर आपको जैसा ही फील हो कि अगर बेबी की रनिंग नोज़ है तो आप ये जो सिरप है वो आप डेफिनेटली ले सकते हैं। दिस इज़ द सिरप, दिस इज़ टी मैनिक, थिंक इस आ नहीं रहा ठीक से, हाँ दिस इज़ टी मैनिक सिरप। और ये ऑरेंज फ्लेवर में आता है और ये 60 ml है और इसका कॉस्ट है 82.50। सो अगर, और मैं पहले से ही बता देती हूँ, आई एम नॉट अ डॉक्टर, लेकिन मैं आपको बता सकती हूँ कि ये कुछ प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करेगा क्योंकि मेरी बेबी ऑलरेडी इसे यूज़ कर रही है। अभी से थोड़ी से रनिंग नोज़ हो गए थे तो फिर मैंने इस वजह से उसको ये ड्रॉप्स दे रही हूँ। तो मैं अभी उसे 0.5 ml दे रही हूँ क्योंकि अभी वो 7 मंथ की है। अगर आपका बेबी 1 ईयर का है तो आप इसको 1 ml दे सकते हैं, 3 टाइम्स दे सकते हैं। लेकिन मैं एक ही चीज़ कहूँगी कि आप पहले सबसे अपने पीडियाट्रिशियन को ज़रूर कंसल्ट करें, देन ही आप उसके बाद अपने बच्चे को ये इंट्रोड्यूस करें। दिस इज़ टी मैनिक syrup for cold, sneezing nose, running nose. So this is a mini review about the about the syrup. So thanks for watching.